आखिर इस्लाम में छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहने को क्यों कहा गया है? तो चलिए जानते हैं कुछ ही सेकंड्स में। साइंटिस्ट ने जब रिसर्च की तो उन्हें चौंका देने वाली बात नजर आई। तो हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हदीस के मुताबिक छींकने वाले को अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए और सुनने वाले को या रहमकुल्लाह कहना चाहिए। जो हमें छींक आती है वो कोई मामूली चीज नहीं है बल्कि अल्लाह के तरफ से एक बड़ी नेमत है। तो जब भी हम छींकते हैं तो हमारा दिल एक सेकंड के लिए रुक जाता है और उसके बाद फिर दोबारा धड़कना शुरू कर देता है। तो हम इसीलिए जब भी छींक मारते हैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। और बात रही मेडिकल साइंस की, तो मेडिकल साइंस भी मानता है कि छींकना हमारे लिए कितना फायदेमंद है। एक छींक में लगभग 1 लाख कीटाणु बाहर निकल जाते हैं और इसके अलावा छींक हमारे फेफड़ों को भी पाक कर देती है।